हेलो बच्चों, स्वागत है आपका पार्वती स्टडी क्लास में। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे वाटर एनिमल्स नेम, जीव जंतुओं के नाम अंग्रेजी और हिंदी में। तो चलें सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। ये हैं हमारे कलर्स। ये है वॉलेट कलर, ब्राउन कलर, डार्क ग्रीन कलर, ब्लैक कलर, रेड कलर, crocodile, C, R, O, C, O, D, I, L, E, crocodiles मतलब मगरमच्छ, starfish, S, T, A, R, F, I, S, H, starfish नक्षत्र मछली, starfish मतलब नक्षत्र मछली, otter, O, T, T, E, R, otter मतलब ऊदबिलाव, shark, S, H, A, R, K, शार्क मतलब शार्क, ई, एल, एफ, आई, एस, एच, ईलफिश मतलब बाम मछली, क्रोकोडाइल मतलब मगरमच्छ, स्टारफिश मतलब नक्षत्र मछली, ओटर मतलब ऊदबिलाव, शार्क मतलब शार्क, ईलफिश मतलब बाम मछली।